दोस्तों आज की वीडियो के अंदर आदम आलाम की बदाइश का मुकम्मल वाक्य आप दोस्तों के साथ बयान करेंगे अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले अल्लाह ताला ने इंसानियत को सीधी राह दिखाने के लिए बहुत से नबी और रसूल भेजे जिनकी सही तादाद सिर्फ अल्लाह ही को मालूम है अलबत् चंद अबियालाम काम ने, ने हदीस मुबारक में किया जिनमें सबसे पहले नबी हजरत आदम आले है मुफस्र बिन आबास हैं की तखलीक ऐसी तकरीबन दो हजार साल पहले अल्लाह तमीन आरोप जिन्हों को आबाद किया जब जिन्नात जमीन में फसाद फैलाने और आपस में कत्लो ग तो अल्लाह ताला ने अबलीस को फरिश्तों की एक बड़ी जमात लेकर भेजा कि इनको समुद्रों और जजीरों की तरफ भगा दो अबलीस ने जिन्नात को समुद्र और जजीरों की तरफ भगा दिया अबलीस खुद भी जिन्नात की नस्ल में से था लेकिन कसरत इबादत की वजह से अल्लाह ताला ने इसे फरिश्तों का सरदार बना दिया फरिश्तों का सरदार बनने की वजह से अबलीस में गुरूर और तकबर पैदा हो गया इसने ये समझा कि मुझे आसमान और जमीन में इतना बड़ा मकाम इसलिए मिला है कि मैं अल्लाह के, के नजदीक तमाम मख़लूकात से अफसल हूँ अल्लाह को इसका तरुर और तकबर पसंद नहीं आया और इस वक्त अल्लाह ने फरिश्तों के सामने एक ऐसी मखलूक को पैदा करने का इजहार फरमाया जो जमीन में अल्लाह की नियाबत कायम करे अल्लाह इज़्ज़त ने अपनी चाहत को अमली जामा पहनाते हुए हजरत आदम आ सलाम का पुतला अपने हाथों से तैयार किया अल्लाह फरिश्ते को रोही जमीन पर भेजा और वो पूरी जमीन से एक मुठ्ठी भर कर अल्लाह तस्मत में हाजिर हुआ अल्लाह ताला ने हज़रत आदम आदमी सलाम को पूरी जमीन से जमा की गई मुट्ठी भरी खाक से पैदा किया इस वजह से हजरत आदम आला तो सलाम के औलाद भी मुख्तलिफ रंगों की मट्टी के मुताबिक पैदा होती है इनमें सफेद सुरख सियाह और दरमेनी रंगों के भी होते हैं इस तरह इनमें नेक बदनेक खूबसूरत और दरमिया तबीयत वाले भी हैं अल्लाह ने हजरत आदम आजम को जुमे के दिन अपने हाथ ऐसी सूरत में पैदा किया ताकि अबरीज अपनी बड़ाई का दावा ना कर सके इसके बाद कुछ मुद्दत तक मट्टी के बने हुए एक जिस्म की सूरत में पड़ा रहने दिया फरिश्ते और अबलीस इसे देखकर कर खौफ जदा होते अब्लीस गुजरते हुए इसे ठोकर मार कर चलता जिसकी वजह से ऐसी आवाज पैदा होती जिस तरह मट्टी के बने हुए बर्तन से किसी चीज के टकराने के बाद पैदा होती है इसीलिए वो कहता था अल्लाह ताला ने इंसान को ठकरी जैसी बजने वाली मट्टी से पैदा किया अबलीस एक मरतबा पा मौका पाकर हजरत आदमी सलाम के मुंह की तरफ से बदन में दाखिल हुआ और दूसरी तरफ से निकल गया और फरिश्तों से कहने लगा इससे मत डरो ये आदम अंदर से बिल्कुल खोखला है अगर मुझे इस पर काबू पाने का मौका मिला तो मैं इसे जरूर गुमराह करूंगा अल्लाह ताला ने तजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो इनका कद साठ फुट लंबा था फिर इनमें रूह फूकी और फरमाया जाकर फरिश्तों की जमात को अस्सलाम वालेकुम कहें इनका जवाब गौर से सुने वही तुम्हारी और तुम्हारी औलाद की सलाम और जवाब का तरीका होगा आदम आसम ने फरिश्तों की एक जमात के पास जाकर कहा अस्सलाम वालेकुम फरिश्तों ने जवाब दिया अस्सलाम वालेकुम असलम व बरकातहू जन्नत में जो भी दाखिल होगा वो हजरत आदम आ सलात सलाम की सूरत पर सात हाथ कद का होगा इसके बाद आज तक मखलूक के कद में कमी होती रही यहाँ तक के मौजूदा सूरत हाल आ गयी फरिश्ते जमीन पर जन्नात की आपस की लड़ाई झगड़ों और खून रेजी को देख चुके थे इसको सामने रखते हुए इन्होंने उलाद आदम के बारे में भी ये खदशात जाहिर किया ये भी आपस में खून रेजी का अरतक कर सकते हैं इन्होंने कहा कि ये भी जमीन पर जाकर एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा और खून रेजी करेंगे फरिश्ते जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जमीन पर आबाद होने वाली मखलूक के हालात देख चुके थे इन्होंने कहा कि यह भी जिनों की तरह जमीन पर जाकर फितना फसाद और गतरोत पैदा करेंगे अल्लाह ताला ने फरमाया बिला शोभा मैं वो बात जानता हूँ जो तुम नहीं जानते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरसाद फरमाया जब फरिश्ते फजर के वक्त बंदों के आमाल लेकर आसमान पर चढ़ते हैं तो अल्लाह ताला जानने के बावजूद इनसे पूछता है कि तुमने मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ा फरिश्ते जवाब देते हैं कि जब हम गए वो नमाज असर में मसरूफ़ थे और जब वापस आए तब भी वो नमाज फजर में मसरूफ़ थे यानी फरिश्तों को जिस व विकमत के जस्तजू थी वो इन्हें इंसान की इबादत में मसरूफ़ होने की सूरत में दिखाई जाती है तो दोस्तों अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें पांच वक्त नमाज अदा करने की तो फीकत आ फरमाएं दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़